हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आजा के टेक्निक्स में। तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाला है कि फनी साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें। तो गाइस बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर के मन में होता है गाइस कि फनी साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें। तो गाइस बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जिनको गाइस पता नहीं है कि फनी साउंड इफेक्ट कहाँ होता है और कैसे डाउनलोड किया जाता है। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि फनी साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करते हैं, वो भी गाइस फ्री में, और कॉपीराइट क्लेम भी नहीं आएगा आपके चैनल पे। तो गाइस आप भी फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए गाइस, वीडियो को स्किप मत कीजिए गाइस। और हाँ गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। तो गाइस समय ना गंवाते हुए गाइस चलिए वीडियो करते हैं जल्दी से स्टार्ट। तो गाइस आ चुके हैं फ़ोन के स्क्रीन पर। सिंपली गाइस आपको फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा जो कि गाइस आपको प्ले स्टोर में सिंपली मिल जाएगा। सिंपली गाइस मैं यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद गाइस आपको सर्च बार में सर्च करना है नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। सिंपली गाइस मैं यहाँ पे नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट सर्च कर लूँगा। इफेक्ट सर्च करने के बाद गाइस आपके सामने यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए। सिंपली गाइस यहाँ पे थर्ड नंबर में आपको दिखाई दे रहा होगा नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। सिंपली गाइस इसको एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो गाइस यहाँ पे मेरा पहले से इंस्टॉल है तो सिंपली गाइस मैं यहाँ पे ओपन कर लूँगा, आप लोग इंस्टॉल कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पे ऐसा इंटरफेस मिल जाता है। उसके बाद गाइस आपके सामने बहुत सारे फनी साउंड इफेक्ट आ जाएंगे। तो मैं गाइस यहाँ पे आपको प्ले करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे स्लैप वाला, थप्पड़ वाला है गाइस, और गाइस बहुत सारे यहाँ पे मिल जाते हैं आपको फनी साउंड इफेक्ट। सिंपली गाइस इसको डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे रेड वाला ऑप्शन मिल जाता है डाउनलोड का, इस पर क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आपको डाउनलोड सक्सेसफुल दिखाएगा। यहाँ पर नीचे में डिसमिस, सिंपली गाइस यहाँ पे डिसमिस कर देना है और गाइस ये साउंड आपके अपने फाइल में डाउनलोड हो जाएगा। गाइस बहुत ही सिंपल तरीका है गाइस फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए। जिससे गाइस आप इसको यूज़ करते हैं तो आपके यूट्यूब चैनल पर कॉपीराइट का क्लेम नहीं आएगा। गाइस ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो के लिए गाइस सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।